दोस्तों, ब्रेक पैड को बदलने के लिए ये दो बोल्ट खोलना पड़ेगा। अंदर की तरफ से एक एल बोल्ट है, इसके लिए एलन की रेंज का ज़रूरी है। इसको हम ढीला कर लेंगे ताकि बाद में दिक्कत ना हो। ये ब्रेक असेंबली बाहर आ गया है। इसके लिए कोई पाइप खोलने का ज़रूरी नहीं है। अभी ब्रेक पैड को निकालेंगे और देखते रहिए आप लोग। ये देखिए दोस्तों, ब्रेक पैड क्या हाल हो गया है इसका। और कुछ दिन चलने से ये जो ब्रेक डिस्क है वो ख़त्म हो जाना था। ये नया डीलर से लेके आया है। सिर्फ 177 रुपीज़ दाम है इसका, लगभग 180 रुपया। जेन्युइन पार्ट से ये। अभी इसको डालते हैं, देखिए कैसे लगाते हैं। आपको दिखाते हैं नया और पुराना में डिफरेंस। देखिए ये पुराना वाला, देखिए ये दोनों नया पुराना कितना फर्क है, इसमें कितना अंतर है। देखिए ये दोनों में। ये जो आप देख रहे हैं ये बाहर निकला हुआ है, इसको अंदर करना पड़ेगा, नहीं तो ये आप लोगों को दिखा देते हैं। ये ब्रेक पैड जो डिस्क में नहीं लगेगा, तो इसके लिए हमें क्या करना है वो उसको आपको बताएंगे। पहले आप देख लीजिए ये क्या हो रहा है। ये देखिए ये गैप बिल्कुल नहीं है, ये डिस्क में नहीं फंसेगा। तो इसके लिए हम लोगों को ये क्या करना है, इसको थोड़ा अंदर की तरफ धकेलना है। कैसे धकेलता है देखिए आप लोग। ये इसमें अगर ब्लीडिंग निपल को खोलते हैं तो आपका ब्रेक ऑयल बर्बाद होगा। इसका कोई ज़रूरत नहीं है। बाद में फिर ब्रेक ऑयल डालना पड़ेगा और हवा निकलना पड़ेगा, तो आपका ब्रेक ऑयल बर्बाद हो जाएगा। ये अभी अंदर को चला गया है, ये देखिए। अभी इसमें ये नया ब्रेक पैड डालेंगे और उसमें असेंबल करेंगे। देखते रहिए आप लोग, और साथ में मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं हमेशा बना रहूँ कोई भी टेक्निकल रिलेटेड वीडियो के साथ हमेशा। ये ब्रेक पैड लॉक है, इसको लगा लेना है। ये एलन, इसमें एलन की लगता है, इसको लगा के फंसा लेंगे। उसके बाद जो असेंबल करेंगे उसको फाइनली टाइट करेंगे बाद में। ये हम लोगों का ब्रेक पैड असेंबल हो गया है और अभी इसमें बोल्ट लगा देंगे और इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। ये देखिए पुराना वाला, अभी इसको फेंकने का ही काम है, कुछ काम नहीं है इसका। अब ये एलन की बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट कर देंगे, कस के टाइट करना है इसको। दोस्तों, अब ये हम लोगों का हो गया है ब्रेक पैड फिटिंग करने का काम। अभी ये ब्रेक लीवर को थोड़ा हल्का से दबा देंगे तो ये अपने आप काम करने लगेगा।